ने कभी सोचा है कि जो चीज़ हमारे पास नहीं होती वही हमें सबसे प्यारी और कीमती लगती है। चाहे वो कोई वस्तु हो, व्यक्ति या पैसा ही क्यों ना हो। अगले वाले के पास कुछ नया है, हम यही सोचते हैं। लेकिन अगर हमें वो वस्तु, पैसा या व्यक्ति मिल भी जाए, तब हमें वह कुछ खास नहीं लगता। क्यों? क्योंकि उसका आकर्षण खत्म हो जाता है। फिर कुछ और नया लगता है, कुछ और प्यारा लगता है, और उम्मीद रहती है कि कुछ नया मिले हमें और उसे हम पालें। लेकिन पा जाने के बाद हम उसे खो तो नहीं देते, लेकिन उसकी उतनी वैल्यू नहीं कर पाते हैं। बस इसे ही कहते हैं अपर्याप्त का आकर्षण।